माय चैनल नीता डिवाइन। आज जो मैं आपको ठंडी के मौसम में मैं एक स्विच वर्ड देने जा रही हूँ वो है बहुत ही पावरफुल स्विच वर्ड, और आप बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, अपने लिए, खुद के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जो स्विच वर्ड है इटालियन स्विच वर्ड है आयल डब्रे। इसको किस तरह से यूज़ कीजिएगा, एक प्लेन पेपर में ब्लैक कलर के पेन से आप कॉफ एंड कोल्ड का इशू है तो उसको लिख लीजिएगा और आयल डबरे को लिख लीजिएगा साथ ही में। जिस व्यक्ति का भी इशू है उसके चेस्ट में रखिएगा या तो थ्रोट में रखिएगा। आयल डबरे आयल डबरे आयल डबरे आप 51 टाइम्स चैंट कीजिए। देन आफ्टर दैट यू कैन बर्न करके फ्लैश आउट कर दीजिए अपने बाथरूम में। ठीक है। थैंक यू सो मच।